दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ यूनिक एनिमल्स। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों नंबर 1 पे आता है ब्लू ड्रैगन फिश, जो कि बहुत ही ज्यादा रेयर है। दोस्तों ब्लू इसके रंग की वजह से और ड्रैगन इसके शरीर के बनावट की वजह से इसे ब्लू ड्रैगन फिश कहा जाने लगा। दोस्तों ये 1 इंच के होते हैं और हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में पाए जाते हैं। दोस्तों नंबर 2 पे आता है कंगारू रैट। दोस्तों इसकी लंबाई 4 से 6 सेंटीमीटर की होती है और ये दुनिया का सबसे छोटा रैट होता है और सबसे ज्यादा फुर्तीला भी। दोस्तों नंबर 3 पे आता है सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज। इसके सर पे सजे हुए ताज के कारण इसे सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज कहते हैं। दोस्तों ये पैराडाइजाइटी फैमिली का सदस्य है और ये 26 से 30 सेंटीमीटर के होते हैं। और आपको जानकर के हैरानी होगी कि ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और कुछ ही समय में ये विलुप्त होने वाला है। दोस्तों आपको इनमें से सबसे यूनिक कौन सा लगा, नीचे कमेंट में बताना। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कर ही लो यार।